हम सबको नॉर्मली कभी ना कभी तो हिचकी आती है और ये हिचकी आने की वजह कुछ ऐसी है कि हमारे फेफड़ों के नीचे वाले मसल्स जिन्हें डायफ्राम कहते हैं उन्हें अगर कुछ इरिटेशन फील हुआ तो वो हमारे गले के वोकल कॉर्ड को अचानक बंद करते हैं जिससे हमें हिचकी महसूस होती है। हिचकी नॉर्मली दो केसेस में आती है। पहली जब आपको बहुत ज़्यादा टेंशन हो और दूसरी जब आप बहुत सारा खाना जल्दबाजी में खाते हो।